अस्सलाम वालेकुम भाई। तो क्या हाल है? इंशाल्लाह खैरियत से होगा। तो मैं हूं मोहम्मद जहांगीर, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो भाई आज मैं एक और पंखा लेके आया हूं जिसमें ना वही वाला फॉल्ट है कि इसका जो ना ये होता है रिमोट इसका कैसे कनेक्ट होता है। ठीक है भाई, पिछली जो मैंने वीडियो बनाई थी उसके ऊपर भाई आपने बहुत ज़्यादा सपोर्ट की, उसके लिए आपका बहुत बहुत मेहरबानी भाई। आपने मेरी सपोर्ट की और बहुत बहुत शुक्रिया भाई उसका। और अभी भी आपकी सपोर्ट उसके ऊपर जारी है। तो भाई मैं चाहता हूँ आप भी इस वीडियो पर भी आप ऐसे सपोर्ट करो, ठीक है भाई। और भाई जो अभी मैं दिखा रहा हूँ, मैंने अभी पंखे लेके आया हूँ, 2 पंखे लेके आए हूँ, यूनाइटेड कंपनी के हैं। और मैं आपको बताऊँ कि ये कितने में लेके आया हूँ। तो भाई अगर लेते हो ना, वैसे कम बहुत से पंखे हैं, बहुत सी वैराइटीज़ हैं। तो ये एक तो कॉपर में है, दूसरा 2025 मॉडल है, ठीक है भाई। और ये जो रिमोट देख रहे हो ये वायरलेस रिमोट है, ठीक है भाई। इसके ऊपर बत्ती भी लगी हुई है, देख सकते हो। और ये कैसे काम करता है या ये पंखा ठीक है या नहीं है, वही मैं आपको बता रहा हूँ। तो भाई ये मैं पंखा लेके आऊँ 6,500 रुपये में, ठीक है भाई। तो बाजू का अभी जो काम चल रहा है ना इन पंखों में, हाँ अभी एक और पंखा था हाई पावर, वो 5,100 में मिल रहा था, तो वो मैंने नहीं लिया। तो ये मैंने लिया और इसकी आपको देखो बड़ा ज़बरदस्त और ख़ूबसूरत पंखा है, देख सकते हो कितना ज़बरदस्त पंखा है। बस इसकी मैं ऊपर फिट करके चला के फिर भी आपको इसकी वीडियो बना के आपको दिखाऊंगा, ठीक है भाई। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये मैंने लिया 6,500 रुपये में, ठीक है भाई। क्यों अभी ऐसा पंखा अगर आप लेने जाओ ना तो आपको 8,500 में मिलेगा, लेकिन कारीगर को पता होता है कि यार ये इतने का नहीं है, ठीक है भाई। मुझे पता है, मैं जब लेने गया तो मैं जिसने मुझे पैसे दिए हैं इसके मालिक ने, तो उसने कहा है कि आप इन्हें ना 8,000 वाला पंखा लेना है, ठीक है भाई। तो 8,000 वाली कोई क्वालिटी थी ही नहीं, ठीक है। या क्वालिटी है 6,500 में, या इसके ऊपर जो क्वालिटी है ना वो 9,500 में है, ठीक है भाई। तो एक और क्वालिटी है वो 8,500 में है, जो GFC फ़ैन की तरह होती है, ठीक है भाई। तो मैंने कहा यार पंखा ना मैं 6,500 में लेके आ रहा हूँ, ठीक है भाई। तो उसने कहा नहीं यार आप ना ऐसा करो 8,000 वाली क्वालिटी लेके आओ। तो मैंने कहा यार अगर मैं कहूँ कि आपका जो पंखा लेके मैं आ रहा हूँ वो 8,000 का है, तो जब आप देखोगे तो आप कहोगे यार ठीक है 8,000 में है। तो भाई मैं इसलिए उससे झूठ नहीं बोला, मैंने कहा जो चीज़ है वही मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो भाई बातें ज़्यादा हो गई, तो जल्दी से मैं पंखा को चलाता हूँ और आपको रिमोट कनेक्ट करके दिखाता हूँ। लेकिन आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को लाजमी लाइक कर दें भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी ये चल रहा है, ठीक है भाई। अभी हमने क्या करना है, इसको देख सकते हो ये टींट की आवाज़ आई है, तो ये इसके साथ कनेक्ट हो गया है, ठीक है भाई। अभी ये किसी और पंखे के साथ कनेक्ट नहीं होगा। तो अभी इसको बंद करते हैं और ये देखो ये बंद हो गया। तो भाई मैं आपको मुबारकबाद देना चाहता हूँ, मेरा ना पिछला मोबाइल टूट गया था, तो ये ना मेरे कज़न ने मुझे लेके दिया है iPhone 12, ठीक है भाई। तो इससे अब मैं वीडियो बना रहा हूँ और इंशाल्लाह इसके ऊपर अच्छी वीडियो बनाऊंगा। लेकिन सबसे पहले जो मेन चीज़ है वो है आपकी सपोर्ट भाई। अगर आप मुझे सपोर्ट करते रहोगे तो इंशाल्लाह मैं अच्छी वीडियो बनाता रहूँगा, ठीक है भाई। तो अभी देख सकते हो मैंने कैसे कनेक्ट किया। तो 2-3 मॉडल होते हैं, हर मॉडल का अपना एक कनेक्शन होता है, हर अपना तरीका। तो इसको कैसे आपने करना है, सबसे पहले ना आपने ऑन करना है, ठीक है। अब अगर आपका पंखा 5 मिनट से या 10 मिनट से चल रहा है तब नहीं कनेक्ट होगा। आपने ताज़ा ऑन करके ना ये जो ऑन का ऑप्शन है ना इसके ऊपर आपने दबा के रखना है, ठीक है भाई। तो इससे आपका पंखा कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है भाई। तो भाई वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर देना, ठीक है भाई। ओके भाई, अल्लाह हाफिज़।